कर रहा है यार। Let's get that canopy up there, यार, on the food. नहीं यार ज़्यादा नहीं गिरा। हाँ अभी चालू होने के बाद जाएंगे यार। कल बहुत बारिश कर रहे थे। पीछे थोड़ा पीछे उधर। मेरे पास अगर ज़्यादा हो रही तो फूड के ऊपर तो रख दे, अगर तेज हो गया फिर उसी पर छोड़ो करेंगे। आओ चार देने यार। आपको पोल पकड़ना होगा, पोल पकड़ना होगा। Stay by. You have to hold on to the pole. बारिश ज़्यादा दिखेगा नहीं यार, इसमें कोई दम नहीं है। हाँ दम नहीं